चलती फिरती हुई आंखों से अजा देखी है, मैंने जन्नत तो नहीं देखी है, माँ देखी है। अभी जिंदा है माँ मेरी, मुझे कुछ भी नहीं होगा। मैं घर से जब निकलता हूँ, दुआ भी साथ चलती है। इस तरह मेरे गुनाहों को वो धो देती है। माँ बहुत गुस्से में होती है तो रो देती है। किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था, मेरे हिस्से में माँ आई। एक बार फिर आप सबके साथ महवे सफर, मैं हूँ सदर फारूकी। आज हम बात करेंगे मोहतरम जनाब सैयद मुनव्वर अली की, यानी मुनव्वर राणा साहब की। उनकी शायरी का कमाल ये है कि वो जिस मौजू को अपने अशार के सांचे में ढालते हैं, उसे बड़ी दिलेरी और बर्जुस्तगी से पेश करते हैं। उनकी खासियत ये है कि वो इजहार ख्याल के लिए अपनी गजलों के अल्फाज बयान में मुलम्मा साजी से काम नहीं लेते, बल्कि अपनी जिंदगी के तजर्बात, हादसात और असर हाजिर के मुशाहिदात को नहायत सलीके और जुर्रतमंदी से कायरीन और सामईन तक अपने अशार के जरिए पेश करते हैं। उन्होंने जिस कसरत से अपनी शायरी में लफ्ज माँ का इस्तेमाल किया है, उनके मासिर शोरा में किसी और ने नहीं किया। लेकिन आज हम यहाँ जिक्र करेंगे उनके महाजरनामे का। मुनव्वर राणा साहब की एक मशहूर नज्म जो उर्दू अदब में एक बहुत अहम मकाम रखती है। ये नज़म उन लोगों की यादें और जज्बात की अक्कासी करती है जिन्होंने तकसीम हिंद के बाद हिंदुस्तान से हिजरत की और पाकिस्तान या बांग्लादेश में जा बसे। इस नज़म में मुनव्वर राणा साहब ने हिजरत के दर्द, यादों और मोहब्बतों को बयान किया है। वो न सिर्फ अपने वतन और अपने घरों को याद करते हैं, बल्कि अपने सकाफती और मजहबी विरसे को भी। नज़म में उनकी शायरी उन लोगों के जज्बात को बखूबी बयान करती है जो अपने पीछे अपनी जिंदगियों, घरों और ताल्लुकात को छोड़ आए, मगर आज भी उनकी याद में जीते हैं। ये महाजरनामा न सिर्फ महाजरों की, बल्कि हर उस शख्स की दास्तान है जो अपने पीछे कुछ कीमती छोड़ आया हो और हर वक्त उसकी याद में मुब्तला हो। मुनव्वर राणा साहब की नज़म महाजरनामा एक तवील और मशहूर नज़म है जो महाजरों के जज्बात और यादों की अक्कासी करती है जिन्होंने 1947 के वक्त हिजरत की। हर शेर में हिजरत के दौरान और बाद में महाजरों की जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को बयान किया गया है। ये नज़म गजल मुसलसल की शक्ल में है और हर शेर अपनी एक मुकम्मल कहानी बयान करता है। और मुनव्वर राणा साहब की ये नज़्म महाजरनामा गजल मुसलसल की एक बेहतरीन मिसाल है। तो बगैर किसी ताखीर के सुनते हैं महाजरनामा। अजब दीवानगी थी सोचिए तो रंज होता है, अजब सहरा पसंदी थी कि दरिया छोड़ आए हैं। महाजर हैं मगर हम एक दुनिया छोड़ आए हैं, तुम्हारे पास जितना है हम उतना छोड़ आए हैं। हंसी आती है अपनी ही अदाकारी पे खुद हमको, बने फिरते हैं यूसुफ और जुलेखा छोड़ आए हैं। ख्याल आता है अक्सर धूप में बाहर निकलते ही, हम अपने गांव में पीपल का साया छोड़ आए हैं। जमीने नानक व चिश्ती, जबाने गालिब व तुलसी, ये सब कुछ पास था अपने, ये सारा छोड़ आए हैं। दुआ के फूल पंडित जी जहां तकसीम करते थे, गली के मोड़ पर हम वो शिवाला छोड़ आए हैं। बुरे लगते हैं शायद इसलिए ये सुरमई बादल, किसी की जुल्फ को शानों पे बिखरा छोड़ आए हैं। अब अपनी जल्दबाजी पर बहुत अफसोस होता है कि एक खोली की खातिर राजवाड़ा छोड़ आए हैं। वजू करने को जब भी बैठते हैं याद आता है कि हम उजलत में जमुना का किनारा छोड़ आए हैं।
उतारा ए मुर्रवत और रवादारी का हर चोगा, जो एक साधु ने पहनाई थी माला छोड़ आए हैं। हमेशा जागते रहना ही अब अपना मुकद्दर है, हम अपने घर में सब लोगों को सोता छोड़ आए हैं। तयम्मुम के लिए मिट्टी भला किस मुंह से हम ढूंढे कि हम शफ़क़े गंगा का किनारा छोड़ आए हैं। अकीदत से कलाई पर जो एक बच्ची ने बांधी थी वो राखी छोड़ आए हैं, वो रिश्ता छोड़ आए हैं। अभी तक बारिशों में भीगते ही याद आता है कि हम छप्पर के नीचे अपना छाता छोड़ आए हैं। वो जिनसे रिश्तेदारी तो नहीं थी, हाँ ताल्लुक था, वो लक्ष्मी छोड़ आए हैं, वो दरगाह छोड़ आए हैं। तो क्या सदियों का रिश्ता तोड़ने का नाम हिजरत है? दरो दीवार तक को हक्का बक्का छोड़ आए हैं। पकाकर रोटियां रखती थी माँ जिसमें सलीके से, निकलते वक्त वो रोटी की डलिया छोड़ आए हैं। यहाँ आते हुए हर कीमती सामान ले आए, मगर इकबाल का लिखा तराना छोड़ आए हैं। यहाँ तो दीनदारी का चलन हद से ज्यादा है, वहां सचमुच का एक अल्लाह वाला छोड़ आए हैं। रजा कितनी ही अच्छी हो हमें अच्छी नहीं लगती, हम अपनी माँ के हाथों में निवाला छोड़ आए हैं। न जाने बकरियां बांधी किसी ने या नहीं बांधी, हम अपनी गाय को खेतों में चरता छोड़ आए हैं। वो इंजन के धुएं से पीड़ का उतरा हुआ चेहरा, वो डब्बे से लिपट कर सबको रोता छोड़ आए हैं। हमें बिछड़े हुए 62 बरस होने को आ पहुंचे, मगर लगता है जैसे जख्म ताजा छोड़ आए हैं। अभी तक रंग सारे याद हैं अपनी पतंगों के, अभी तक रंग सारे याद हैं अपनी पतंगों के, जिन्हें हम पेड़ की शाखों में उलझा छोड़ आए हैं। हमारा पालतू कुत्ता हमें पहुंचाने आया था, हमारा पालतू कुत्ता हमें पहुंचाने आया था, वो बैठा रो रहा था, उसको रोता छोड़ आए हैं। तो इतनी बेरुखी से चांद हमसे बात करता है, हम अपनी झील में एक चांद तारा छोड़ आए हैं। ये हमने किसके कहने पर बहाई खून की नदियां, ये हम एक दूसरे को क्यों अकेला छोड़ आए हैं? शहादत हमने मिलजुल कर वतन के वास्ते दी थी, फिर आखिर किस लिए जलियांवाला बाग छोड़ आए हैं? उधर का कोई मिल जाए इधर तो हम यही पूछें, हम आंखें छोड़ आए हैं कि चश्मा छोड़ आए हैं? यकीन आता नहीं, लगता है कच्ची नींद में शायद हम अपना घर गली अपना मोहल्ला छोड़ आए हैं। हमारी माँ हमारे वास्ते मेले से लाई थी, हम आते वक्त मिट्टी का वो प्याला छोड़ आए हैं। हमें शतरंज के उस खेल में कितनी महारत थी, तो फिर पिटने के खातिर क्यों प्यादा छोड़ आए हैं? गजल में नादरकारी बड़ी मुश्किल से आती है, जहां आसान था ये फन वो कस्बा छोड़ आए हैं। अभी तक आके सावन हर बरस हमको बताता है कि हम एक नीम की शाखों में झूला छोड़ आए हैं। वतन का इस तरह तकसीम हो जाना कयामत है, किसी से क्या गिला जब खुद ठिकाना छोड़ आए हैं। न कुछ खाने को जी चाहे न कुछ पीने को जी चाहे, हम अपने हम निवाला हम प्याला छोड़ आए हैं। सफर से कबल हमको इस्तिखारा देख लेना था, बिना देखे हुए हम शहर अपना छोड़ आए हैं। जहां के आलमों से सारी दुनिया दर्स लेती थी, वो तकिया छोड़ आए हैं, वो नतवा छोड़ आए हैं। अभी तक इल्म हिकमत का जहां से फैज जारी है,
बरेली में हम एक ऐसा रोजा छोड़ आए हैं, वो पगडंडी जो सीधे घर से स्टेशन को जाती थी, उसी पर अपने बचपन का जमाना छोड़ आए हैं। बिया का घोंसला मैना की बोली कूक कोयल की, जहां ये सांस थे सारे वो बगिया छोड़ आए हैं। गले मिलती थी आपस में जहां पर मुख्तलिफ कौमें, वहां का किस लिए हम आबोदाना छोड़ आए हैं। दशहरे में जहां हर साल रावण जलाते थे, उसी टीले पे जलने को कबीला छोड़ आए हैं। हम ही गालिब से नादिम हैं, हम ही तुलसी से शर्मिंदा, हमने मीर को छोड़ा, मीरा छोड़ आए हैं। बहुत मुमकिन है दोजख भी हकारत से हमें देखे कि हम वीरान करके घर खुदा का छोड़ आए हैं। वो गोशा जो इबादत के लिए मखसूस था घर में, वहीं तस्बीह छूटी है, मुसल्ला छोड़ आए हैं। गली ने पांव पकड़े रास्ते ने रोकना चाहा, गली ने पांव पकड़े रास्ते ने रोकना चाहा, मगर देते हुए हम सबको झटका छोड़ आए हैं। हिमालय सर उठाए आज तक आवाज देता है, उसे लगता है जैसे साथ उसका छोड़ आए हैं। न जाने कैसी आंधी थी कि सब कुछ उड़ गया उसमें, हम अपनी राह तकता गुरुद्वारा छोड़ आए हैं। वो आजमगढ़ वो शिबली का वतन भी छुट गया आखिर, वो इल्म दीन का हम रोशन इदारा छोड़ आए हैं। यहाँ हम पान कब खाते हैं, बस पत्ते चबाते हैं, वहां पानों का हम गढ़े का गढ़ा छोड़ आए हैं। वो शहर लखनऊ जिस पर जमाना नाज करता था, वो शहर लखनऊ जिस पर जमाना नाज करता था, हम उसकी गुफ्तगु उसका सलीका छोड़ आए हैं। मुहर्रम की सबीले मजलिसें और आग पर मातम, न पूछो लखनऊ में और क्या क्या छोड़ आए हैं। अजीमाबाद की आंखें अभी तक लाल रहती हैं, हम उन आंखों को चलते वक्त रोता छोड़ आए हैं। हमें भोपाल छोड़ आने का इतना गम नहीं होता, मगर सब ताल छूटे हर तलैया छोड़ आए हैं। अलीगढ़ में जो बीते थे वो कीमती दिन थे, नुमाइशगाह में यादों का वो मेला छोड़ आए हैं। अलीगढ़ की वो दानिशगाह और वो चाय का होटल, वो मकतब छोड़ आए हैं, ठिकाना छोड़ आए हैं। हमें सूरज की किरणें इसलिए तकलीफ देती हैं, हमें सूरज की किरणें इसलिए तकलीफ देती हैं, अवध की शाम काशी का सवेरा छोड़ आए हैं। यहां किसको बताएं, कौन है जो इसको समझेगा, यहां किसको बताएं, कौन है जो इसको समझेगा कि हम सुंबुल का तहजीबी इलाका छोड़ आए हैं। अभी तक हमको अपने मालवा की याद आती है, जहां का जायका छूटा है, फुआ छोड़ आए हैं। यूं ही सावन बरसता था, यूं ही बिजली चमकती थी, अरे यूं ही सावन बरसता था, यूं ही बिजली चमकती थी, उसी मौसम में हम आमों की बगिया छोड़ आए हैं। किसी के वास्ते जयपुर से जो लेके आए थे, वो चुनरी छोड़ आए हैं, वो लहंगा छोड़ आए हैं। हमारी दोस्ती रहती थी हर मौसम के फूलों से, हमारी दोस्ती रहती थी हर मौसम के फूलों से, हम अपने घर के आंगन को महकता छोड़ आए हैं। वो रोशनदान जिसमें फाख्ताओं का बसेरा था, बनाकर हम उसे सांपों का डेरा छोड़ आए हैं। वो एक कोहे निदा थी गालिबन जो खींच लाई थी, वो एक कोहे निदा थी गालिबन जो खींच लाई थी, यहां पहुंचे तो याद आया कि कुंबा छोड़ आए हैं। हमें रोता हुआ वो शख्स अब भी याद आता है, हमें रोता हुआ वो शख्स अब भी याद आता है,
जिसे हम बेसबब और बेइरादा छोड़ आए हैं। यहां हम किस से रूठे, कौन आएगा मनाने को? अरे यहां हम किस से रूठे, कौन आएगा मनाने को? मना लेता था जो हमको, वो अपना छोड़ आए हैं। चले तो आए हैं ख्वाजा की बस्ती छोड़कर, लेकिन हम उस चौखट पे सर रखा कर रखा छोड़ आए हैं। बहुत से ख्वाब अब भी खैमजन हैं खुश्क आंखों में, बहुत से ख्वाब अब भी खैमजन हैं खुश्क आंखों में, बहुत सी लोरियों को आब दीदा छोड़ आए हैं। बराबर के शराकत दार थे हम सारे भारत के, हमें क्या हो गया था, क्यों ये साझा छोड़ आए हैं। वो एक शायर जो मुनसिफ भी था उर्दू का, मुजाहिद भी, वो एक शायर जो मुनसिफ भी था उर्दू का, मुजाहिद भी, बरहमन हो के कहलाता था मुल्ला, छोड़ आए हैं। कड़क लहजे की आदत अब ये मजबूरी हमारी है, कड़क लहजे की आदत अब ये मजबूरी हमारी है, यहाँ आते हुए वो बोलिए पूरबिया छोड़ आए हैं। गले में हाथ डाले घूमते थे मुख्तलिफ मजहब, वो काशी छोड़ आए हैं, वो मथुरा छोड़ आए हैं। लिपटना चाहती थी गालिबन खाके वतन हमसे, मगर करके उसे भी कर के दरिया छोड़ आए हैं। हमारे बाग में जंगल जलेबी खूब फलती थी, हम उसके पेड़ पर अपने को लटका छोड़ आए हैं। खुले मैदान में सोए थे जब तो याद आया था कि हम आंगन में अपने पेड़ बूढ़ा छोड़ आए हैं, जिसे जिद करके हमने अपने बचपन में खरीदा था, यहाँ आते हुए हम वो खिलौना छोड़ आए हैं। अभी तक प्यास की शिद्दत में हमको याद आता है कि आंगन में कुआं पानी का मीठा छोड़ आए हैं। कहानी का ये हिस्सा आज तक सबसे छुपाया है कि हम मिट्टी की खातिर अपना सोना छोड़ आए हैं। अभी तक नींद आंखों से लड़ाई करती रहती है कि हम ख्वाबों को अपने क्यों अधूरा छोड़ आए हैं। हमें ये बात बतलाते हुए भी शर्म आती है कि हम मरते हुए लोगों को तन्हा छोड़ आए हैं। अभी तक हैं वहां पर ऐसी उर्दू बोलने वाले, अभी तक हैं वहां पर ऐसी उर्दू बोलने वाले, जिन्हें सुनिए तो लगता है सहीफा छोड़ आए हैं। हमारे चाहने वालों में अक्सर जिक्र होता है, हमारे चाहने वालों में अक्सर जिक्र होता है, मुनव्वर नाम का दीवाना एक था छोड़ आए हैं। अगर लिखने पे आ जाए स्याही खत्म हो जाए, अगर लिखने पे आ जाए स्याही खत्म हो जाए, कि तेरे पास आए हैं तो क्या क्या छोड़ आए हैं। महाजर हैं मगर हम एक दुनिया छोड़ आए हैं, तुम्हारे पास जितना है हम उतना छोड़ आए हैं।